क्या आपने कभी अचानक हिचकी आते ही सोचा है कि ये क्यों होती है? असल में हिचकी आपके शरीर की एक फिजिक्स और बायोलॉजी की गड़बड़ी है। जब आपका डायफ्राम अचानक सिकुड़ता है तो हवा तेजी से अंदर जाती है, लेकिन उसी पल आपकी वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती हैं और निकलती है हिक की आवाज़। कभी-कभी ये दिमाग से डायफ्राम तक जाने वाले नर्व सिग्नल्स की गड़बड़ी की वजह से होता है। यानी हिचकी सिर्फ मजेदार आवाज नहीं, बल्कि आपके शरीर में फिजिक्स और सिग्नल्स की अनजानी लड़ाई है। ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इन फिजिक्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।